सलाम अलैकुम, मैं हूँ मुस्तफ़ा फ्रॉम एमटी वीडियो फीवर। और आज हम Xiaomi Mi A1 के बैक कवर की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, जो कि shop.com से ऑर्डर किया गया है। तो इसको जल्दी से खोल लेते हैं। ये आपको मिलता है बैक कवर और कुछ भी नहीं है, खाली ये कोई पेमेंट स्लिप वगैरह है। इसको साइड में रख देते हैं और इस कवर को जल्द से जल्द अनबॉक्स कर लेते हैं। आप ये बाय कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा shop.com का। तो ये सस्ता सा कवर है, नॉर्मल क्वालिटी है, ज़्यादा बुरी भी नहीं है। तो हम इसको फिट कर लेते हैं इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं कि ये कैसा लग रहा है। ये इसके डुअल कैमरे हैं, हर चीज़ एकदम फिट है। लेकिन एक चीज़ जो देखने में आई है, वो ये सिम की जगह इन्होंने होल नहीं किया है। तो यहाँ सिम का मसला है, इसको निकालने कर सिम आपको एक्सचेंज करनी पड़ेगी या SD कार्ड। तो ये थी एक छोटी सी अनबॉक्सिंग वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर आप ये कवर बाय करना चाहते हैं Xiaomi Mi A1 का, तो डिस्क्रिप्शन में मैं store.com का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। फेसबुक का भी लिंक होगा हमारे पेज का, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर। और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा। अल्लाह हाफिज़।